जी वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। टाइपिंग टेस्ट हमारा जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को बुला रहा हूँ, तैयबा वल्द मोहम्मद हुसैन। तैयबा बेटा आप रेडी हैं तो आ जाएं, शाबाश। वालेकुम सलाम। बुक मुझे दे दें, बड़ी बुक। अच्छा चलें, ठीक है, इसे रहने दें अभी। अच्छा आपकी बेटा टॉप रो है, दूसरा टेस्ट है। पिछली दफ़ा क्या स्कोर था आपका? 36। अच्छा जी, एक सवाल भी मैंने आपसे पूछना है। इन पेज पढ़ रही हैं या एक्सेल? इन पेज। अच्छा, इन पेज क्या चीज़ है? इन पेज एक सॉफ्टवेयर है। किस तरह का सॉफ्टवेयर है? माइक्रोसॉफ्ट। क्या माइक्रोसॉफ्ट? हाँ सॉफ्टवेयर है। उर्दू सॉफ्टवेयर है। ये उसमें तहरीर लिखने के लिए इस्तेमाल होता है। किस कंपनी ने बनाया है इसे? खैर नहीं याद, ये पहली क्लास ही हमारी थी बेटा। हम कब बना है, किस कंपनी ने जो है वो इसको बनाया है वगैरह वगैरह, मुझे ये जहाँ तक याद है उस दिन आप जो है वो छुट्टी पर थी। कोशिश करेंगे आप जो है वो पूरी क्लासें जो है वो पढ़ें, या फिर हमारे पास यूट्यूब पे भी ये वीडियोस पड़ी हुई होती हैं। ठीक है, खैर अभी तो टाइपिंग की बात है तो टाइपिंग की बात करेंगे। कहाँ बैठना है आपने? ठीक है बैठे, फिर शाबाश। देखते हैं इस दफ़ा आपका क्या स्कोर है। पिछली दफ़ा आपका स्कोर था 24, 36। यस ठीक है जी। मुस्कान बेटा आप महफिश को बता देंगे, इसके बाद उसकी बारी है। महफिश बेटा इसके बाद आपकी बारी है। हाँ जी आ जाए। हाँ बेटा मैं ना अभी टेस्ट ले रहा हूँ, मैं करता हूँ गाइड। अभी इनको ये पढ़ा लें। वालेकुम सलाम। हाँ ये अभी रीड कर लेना, यहाँ जो है पोस्टर हमारे। ठीक है सर 33। ठीक है, टाइम कितना स्पेंड हुआ है? 33 2 मिनट 16 सेकंड। और मिस्टेक्स बेटा आपकी 58 मिस्टेक्स। ठीक है जी, 50 सारी ठीक हो गई हैं मिस्टेक्स, सारी करेक्ट की हैं। हाँ ठीक है बेटा, शाबाश, वेरी गुड। अभी लेकिन कम हो गया है, 36 से जो है वो 33 तक आ गया है, 3 स्कोर कम हो गए हैं। ठीक है मेरा बेटा, शाबाश, चले जाएं। ठीक है जी, थैंक यू, ओके।